कैसे बनाते हैं एक प्लांटेड टैंक। प्लांटेड टैंक बनाने के लिए चाहिए आपको एक टैंक, प्लांट्स के लिए एक्वा सॉइल, रूट टैब्स, हार्डस्केप के लिए ड्रिफ्टवुड और ढेर सारे एक्वाटिक प्लांट। इन सभी चीज के 3 दिन बाद हम ऐड किए फिश, और जैसे उनका स्ट्रेस गया उनके कलर्स काफी ज्यादा मस्त लग रहे थे। इस टैंक के लिए एक्वाटिक प्लांट्स ऑर्डर किए थे हम लिविंग वाटर एक्वाटिक्स से, और अगर आप भी इनके पास से ऑर्डर करते हो पहले 10 कस्टमर को मिलेगा फ्री प्लांट, एंड अगर कोई 2 से ज्यादा बार ऑर्डर करता है तो उनको मिलेगा रूट टैब एंड एक अनुबियस प्लांट, और ये कूपन कोड यूज करने से मिलेगा डिस्काउंट। ये रहा लिविंग वाटर एक्वाटिक्स का नंबर, जहाँ से आप लोग प्लांट्स बाय कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में जहाँ पे हम लोग इस टैंक का अपडेट देखेंगे।